क्या आप YouTube के लिए वीडियोस बनाना चाहते हैं लेकिन आप साउंड क्वालिटी की ख़राबी की वजह से ये काम नहीं कर पाते हैं, या फिर अगर आप एक DSLR कैमरा रखते हैं और चाहते हैं कि बेहतरीन आवाज़ के साथ डॉक्यूमेंट्रीज़ या वीडियो रिकॉर्ड की जाएँ, या उसके साथ-साथ हो सकता है कि आप अपने डेस्कटॉप माइक्रोफ़ोन से परेशान हों और चाहते हैं कि एक बेहतरीन क्वालिटी वाला माइक ख़रीदा जाए जो कि नॉइज़ रिडक्शन अच्छे तरीके से कर सके। इन तमाम सवालों के जवाब आज हासिल करेंगे। आज की वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं बोया M1 माइक्रोफ़ोन की, जो कि एक लेवलियर और इलेक्ट्रेट कंडेंसर माइक्रोफ़ोन है। अब ये बात मैं आपको बताता चलूँ कि लेवलियर माइक्रोफ़ोन से मुराद ये है कि ऐसा माइक जैसे आप अपने कॉलर के साथ लगा सकें। अगर माइक्रोफ़ोन की टाइप्स की बात कर ली जाए तो यहाँ पे हमारे सामने 2 किस्म के माइक्रोफ़ोन सामने आते हैं। इनमें से एक है हमारे पास ट्रू कंडेंसर माइक्रोफ़ोन। अब ये माइक्रोफ़ोन काफ़ी महंगे होते हैं और ये स्टूडियोज़ और मुख्तलिफ़ जगह पे जहाँ पे हाई क्वालिटी की ऑडियो प्रोफेशनली रिकॉर्ड की जाएँगी वहाँ पे इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा इनको इस्तेमाल करना भी इतना आसान नहीं होता। इनको फैंटम पावर की ज़रूरत होती है, यानी कि इन्हें एक डिवाइस जिसे फैंटम पावर कहा जाता है उसके ज़रिए इन्हें 48 वॉट्स प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि ये पोलराइज़ चार्ज हो सकें और उसके बाद फिर ये काम कर सकें। अब आते हैं दूसरे किस्म की तरफ जो कि है इलेक्ट्रिक कंडेंसर, यानी ये माइक आजकल बहुत आम हुए हुए हैं। बोया M1 माइक्रोफ़ोन भी इसी नस्ल से ताल्लुक़ रखता है। इस माइक के अंदर होता कुछ यूँ है कि कैपेसिटर के ज़रिए चार्ज प्रोवाइड किया जाता है। इस कम चार्ज की वजह से इसका फ़ायदा ये होता है कि आप इसे अपने PC, उसके अलावा आप इसे अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कैमरे के साथ भी लगा सकते हैं और इसके लिए किसी ख़ास एक्सटर्नल पावर की ज़रूरत नहीं होती। अब आज की वीडियो में हम अनबॉक्स करते हैं बोया M1 माइक को, देखते हैं इसके अंदर से हमें क्या-क्या मिलता है और एंड में करेंगे हम इसकी साउंड क्वालिटी का टेस्ट ताकि आप देख सकें कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है और आप इसे ख़रीदें या नहीं। परचेज़ कॉपी है, इसके अलावा कागज़ात है। यहाँ पे ना यहाँ पे हमें मिलता है बोया M1 माइक। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। अंदर हमें मज़ीद कुछ पेपर मिले। और ये है हमारा माइक। इसके अलावा ये हमारा बोया का माइक, इसके साथ ये केबल मिलती है जो कि काफ़ी लंबी है, तकरीबन 6 मीटर लंबी है। चलिए इसको भी खोल लेते हैं और देखते हैं हमें अंदर से क्या मिलता है।
मेन प्रोडक्टर आप बोल सकते हैं इसे। और फिर आता है हमारा ये माइक। यहाँ हम लगाएंगे बैटरी। अब जो आवाज़ आप सुन रहे हैं वो बोया माइक्रोफोन की है। इससे पहले की तमाम रिकॉर्डिंग कैमरे के अपने स्पीकर की थी और आवाज़ का फ़र्क आपको साफ तरीके से महसूस हो रहा होगा। अब बात कर लेते हैं इस माइक्रोफोन के कुछ फीचर्स की। तो इस माइक्रोफोन में एक फ़ीचर ये भी है कि इसके साथ एक क्लिप मिलता है जिसके ज़रिए आप इस माइक को अपने कॉलर के साथ लगा सकते हैं। उसके अलावा आप इसे स्मार्टफ़ोन डीएसएलआर के साथ-साथ अपने पीसी से भी कनेक्ट कर सकते हैं। स्मार्टफ़ोन के लिए इस्तेमाल करते वक़्त और पीसी के लिए इस्तेमाल करते वक़्त इसके स्विच को ऑफ पर रखें। जबकि अगर आप इसे कैमरे के साथ यानी डीएसएलआर के साथ इस्तेमाल करना चाह रहे हो तो इसके बटन को कैमरा मोड पर रखें। बात कर ली जाए इसके पोलर पैटर्न की तो ये माइक ओमनी डायरेक्शनल है और ये कंडेंसर माइक की तरह से काम करता है। यानी कि आपकी बात में से बैकग्राउंड नॉइज़ जो कि हिसिंग साउंड होती है उसको हद से हद तक कम करके साफ़ और क्लियर आवाज़ आपको प्रोवाइड करता है। इसकी फ्रीक्वेंसी रेट 65 हर्ट्ज़ से लेके 18 किलोहर्ट्ज़ तक है और इसके अलावा इसके नॉइज़ 74 डेसिबल है। बात कर ली जाए इसकी आउटपुट इम्पीडेंस की तो वो 1000 ओम्स और उसके लगभग है। इसके अलावा ये आपके कंप्यूटर, मोबाइल और कैमरे से 3.5 mm जैक के ज़रिए कनेक्ट होता है, जबकि इसके साथ-साथ एक एडॉप्टर भी दिया हुआ है, जो कि आपके एम्पलीफायर के ज़रिए भी कनेक्ट हो जाएगा, यानी आप इस माइक को अपने एम्पलीफायर से भी कनेक्ट कर सकते हैं। बात कर ली जाए इसके वज़न की, तो ये इंतहाई कम वज़न है, यानी कि पूरा माइक और इसके पावर मॉड्यूल तकरीबन 18 ग्राम के लगभग है। बैटरी की बात कर ली जाए तो इसके अंदर LR44 बैटरी जो कि एक घड़ी के सेल की तरह की छोटी बैटरी होती है, वो इसके कैप के अंदर खुल के लगती है और इसके बारे में इसकी कंपनी का दावा है कि ये 700 घंटे तक एक सिंगल बैटरी के ऊपर चल सकता है। तो दोस्तों ये था बोया माइक्रोफ़ोन M1 जो कि एक लेवलियर माइक्रोफ़ोन है। इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप इसे काम में ले सकते हैं और इसके अलावा आपने साउंड टेस्ट भी अच्छी तरह से समझ लिया होगा। उम्मीद है आपको ये छोटी सी काविश पसंद आई होगी। अगर आप इसी तरह किसी भी ऐप के बारे में या किसी भी चीज़ के बारे में जानना चाहें तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। हमें आपकी आरा का इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।